दो बंदे अलग अलग फ्लोर पे रह रहे हैं रेंट पे अब वो चाहते हैं कि एक दिन टेंकी नीचे वाला फुल करे और एक दूसरे दिन ऊपर वाला फुल करे इसी तरह वो कहते हैं कि जब भी टेंकी खाली हो तो हमारी मोटर चलनी नहीं चाहिए बस हमें पता लगना चाहिए कि हमारी टेंकी ख़ाली हो गई है या हमारी टेंकी फुल हो गई है बाकी जो नंबर वाइज है एक दिन एक भाई ने चलानी है दूसरे दिन दूसरे भाई ने चलानी है तो उसका क्या तरीकाकार है मैंने कहा आप दोस्तों के साथ ये तरीकाकार मैं शेयर कर देता हूँ ताकि इस तरह के कुछ और दोस्त भी होंगे जिनको इस तरह के कनेक्शन की ज़रूरत पड़ सकती है तो ये वीडियो आप दूसरे दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि उनको भी इस चीज़ का फ़ायदा हो सके और ये तो मैं खाली इसका इसमें जो आपको तरीक़ाकार ये बताऊँगा कि मोटर चलेगी नहीं लेकिन आपको पता चलेगा कि हाँ मोटर टेंकी खाली हुई है या फुल हुई है तो दूसरा तरीकाकार है उसमें ये भी है कि ऑटोमेटिक एक एक दफ़ा मोटर टेंकी फुल करेगी एक भाई के मीटर के साथ दूसरी दफ़ा जब चलेगी तो दूसरे भाई के मीटर के साथ ऑटोमेटिक चलेगी मतलब एक दफ़ा आपने उसको सिस्टम बना देना है लगा देना है थोड़ा सा एक्सपेंस है उसके बाद में आपको ऑन ऑफ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी जब भी मोटर टेंकी खाली होगी एक दफ़ा नीचे वाले भाई के मीटर के ऊपर मोटर का लोड आएगा दूसरी दफ़ा उसके दूसरे ऊपर वाले भाई के ऊपर फिर इसी तरह दोबारा फिर चलेगी तो इधर मतलब नंबर वाइज ऑटोमेटिक वो चेंज होती रहेगी उसका क्या तरीका कार है वो अगली वीडियो में बताऊंगा लेकिन उसके लिए कम से कम दस बंदे जो है ना वो कमेंट्स करें कि हाँ उस तरह के कनेक्शन बनाएं फिर उसके बाद में उसके कनेक्शन बनाऊंगा और लाइक भी किया करें वीडियो को क्योंकि मैं मेहनत करता हूँ आप दोस्तों के फ़ायदे के लिए ही वीडियो बनाता हूँ जो भी वीडियो होती है आप दोस्तों को किसी न किसी जगह में काम आ सकती है तो बहरहाल वीडियो शुरू करते हैं ये मैंने टैंकी बनाई है ठीक है मोटर किसी भी जगह पे रखी होगी हमारा मोटर के साथ मोटर के कनेक्शन के साथ टैंकी के साथ पानी की लाइन के साथ कोई ताल्लुक नहीं है ये दो फ्लोर मैंने बनाए हैं मतलब यहाँ से यहाँ तक ये एक फ्लोर है ये दूसरा फ्लोर है और टैंकी ऊपर आ गई तो क्या करना है इसके अंदर दो लाइटें लगानी हैं दो अलग अलग कलर की रेड और ग्रीन लगा देनी है रेड और ग्रीन लगा देनी है नीचे वाले फ्लोर पे भी दो लाइटें ऊपर वाले पे भी, भी दो लाइट हैं दूसरी को बड़ी लाइटें लगाएंगे उसका एक्सपेंस ज़्यादा आएगा तो उसके लिए मेरे पास जो हल है ये पैनल बोर्ड के अंदर लगने वाली ये छोटी सी लाइट है इसका खर्चा बिल्कुल ही मामूली होता है ये जब भी ये लाइट चार लाइटें चलेंगी तो इसका जो एक्सपेंस है ये दोनों में से किसी एक के ऊपर पड़ेगा ये आपने जहन नशीन करना है बताना मेरा फर्ज और टेंकी के अंदर जो फ्लोर स्विच लगाना है ये इस तरह का फ्लोर स्विच लगाना है ये मैंने पुराना उठाया हुआ है ताकि आप लोग दोस्तों को सही से समझा सकूँ इसके अंदर तीन पॉइंट होते हैं ये तीन पॉइंट वाला जो आपने लगाना है एक का तरीकाकार होता है जैसे ही ये ऊपर होगा तो ये एक तार यूसमल हो ये कामन है जैसे इसका मुंह ऐसे ऊपर आएगा तो ये जो कामन है एक एक, तार के साथ इसका पॉइंट ऐसे टच हो जाता है और जैसे ही इसका मुंह नीचे होता है मतलब खाली होती है तो ये इधर से हट के ये एक दूसरे के साथ टच हो जाता है ये तीन पॉइंट इस तरह काम करते हैं आगे चल के मैं इसके जो कनेक्शन है वो आपको समझाता हूँ और जो लाइट है लाइट के अंदर आपको पता है न्यूट्रल फेस दोनों चाहिए होते हैं तो उसके लिए मैंने कुछ ड्राइंग बनाई है एक लाइट ये एक रेड लाइट ग्रीन लाइट रेड लाइट ग्रीन लाइट मतलब एक फ्लोर पे दो लाइटें लगानी है एक रेड और एक ग्रीन और इसी तरह ऊपर वाले फ्लोर पे भी एक रेड और एक ग्रीन लगानी है और इसके कनेक्शन ये न्यूट्रल मैंने इस साइड पे कर दिए हैं प्लस जो है ना फेस मैंने वही सेट पे कर दी है ताकि आप लोग आसानी से समझ सकें इसके अंदर जो हमने लेके जाना है वो न्यूट्रल लेके जाना है फेस को क्या करना है ये जितना भी पॉइंट हैं फेस वाले इन सब को हमने क्या करना है आपस में इस तरह ज्वाइंट कर देना है ये चारों में फेस आ गया अब इसका जो फेस है अब ये आपने डिसाइड करना है नीचे वाले फ्लोर से या ऊपर वाले फ्लोर से वो आपने करना है ये फेस जाके एक के साथ भी आप लगा देंगे तो ये सारों में क्योंकि ये सारे हमने कामन किए हुए हैं तो सारों में चला जाएगा ये फेस वाला काम हमारा ख़त्म हो गया अब आ जाते हैं न्यूट्रल की बारी न्यूट्रल जो है वो इसको यहाँ से सीधा ले के आएंगे ये इसके कॉमन में जो आपको फ्लोट स्विच दिखाया है उसके जो कॉमन पॉइंट है उसके अंदर इसको लगा देंगे न्यूट्रल को ये लाजमी ख्याल करना है कॉमन में ही लगाना है नीचे वाले में ये ऊपर ये फुल का है नीचे एम टी मतलब नीचे खाली होगा तो नीचे वाला ये पॉइंट नीचे वाले में आ जाएगा और जैसे ही फुल होगा तो ये पॉइंट इसमें कनेक्ट हो जाएगा तो इसके इस तरह जो है अब इसको हमने बनाने दो सेक्शन ये जो रेड लाइट है ठीक है रेड का मैं आर लिख देता हूँ ये भी रेड है इसका भी मैं आर लिख देता हूँ ताकि आपको आसानी हो और इसका मैं ग्रीन लिखता हूँ नीचे वाले का भी ग्रीन लिखता हूँ ताकि आपको आसानी हो अब जो रेड है ये रेड का पॉइंट नीचे वाले रेड के साथ इस तरह कनेक्शन करना है अब जैसे ही हमारी टेंकी फुल होगी फुल वाला जो कनेक्शन है वो हमने क्या करना है घुमा के ये आपको समझाने के लिए मैं इतना लंबा चक्कर लगा रहा हूँ ताकि कनेक्शन मिक्स ना हो और आपको समझ आ सके अब जैसे ही टैंकी फुल होगी तो क्या होगा ये पॉइंट इसके साथ टच होगा ये करंट घूम के यहाँ इसमें आ जाएगा फेस पहले आया हुआ है न्यूट्रल यहाँ पे मिलेगा तो ये रेड लाइट जलेगी ये जलेगी तो इसके साथ ये नीचे फ्लोर की भी रेड लाइट जल जाएगी तो जो भी नीचे वाला है या ऊपर वाला है वो भाई को पता चल जाएगा कि हमारी टैंकी फुल हो चुकी है तो इस तरह टैंकी फुल होने का तरीकाकार आपको समझ आ गया अब रही बात टैंकी खाली होने पर तो इसी तरह क्या करना है जैसे इसको हमने कॉमन किया है तो इस तरह ये जो ग्रीन लाइट है इसका भी जो न्यूट्रल का पॉइंट है उसको हमने नीचे वाले जो पॉइंट है उसके साथ हमने कॉमन करने हैं ये इसका एक पॉइंट और नीचे वाले ग्रीन का ये देखें ये ग्रीन का एक पॉइंट अब जो एम वाली है ये लाइन हम ले आएंगे सीधा इसके साथ टच कर देंगे अब जैसे ही टैंकी खाली होगी यही पॉइंट फिर इसके साथ टच होगा तो करंट यहाँ से घूम के इस ग्रीन लाइट को जलाएगा इसके साथ हमने इसको कॉमन किया हुआ तो इस ग्रीन लाइट को भी जला देगा इस तरह जो कनेक्शन है उसमें टैंकी फुल होगी तो रेड लाइट दोनों फ्लोर पर जलेगी देखने वाले बंदे को पता चलेगा कि हाँ यार टैंकी फुल है जितनी देर फुल रहेगी रेड लाइट जलती रहेगी जैसे ही खाली होगी तो फिर रेड लाइट बंद हो जाएगी ग्रीन लाइट जो है ना वो जलना शुरू हो जाएगी कि पता चलेगा यार टैंकी खाली हो हाँ चुकी है कलर कोई आप दूसरा भी यूज़ कर सकते हैं अपनी मर्जी के हिसाब से मैंने आपको समझाने के लिए ये दो कलर यूज़ किए हैं तो इस तरह आपके जो कनेक्शन हैं वो कंप्लीट हो चुके हैं दोनों भाइयों को पता चलता रहेगा कि कब मोटर खाली है कब फुल है किस दिन किसने भरना है वो आप लोगों ने डिसाइड करना है दोस्त ने कमेंट्स किया था मैंने कहा ये काफ़ी सारे नया सवाल भी था मैंने कहा काफ़ी सारे दोस्तों तक ये मालूम पहुँची जानी चाहिए तो उम्मीद है वीडियो अच्छी लगी होगी वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें मिलते हैं इस तरह की नई और मालूमती वीडियो में अपना रखेगा बहुत सारा ख्याल अल्लाह हाफिज़